काश और छिंक जुआड़ी जीव सबुठी एमिति अभियोग आम ऑफिस रे भी अनेक आक्रांत रही होनी कि सही भी होनी विशेषकर कोविड परे एमिति अवस्था मास मास धरी काश थंडा छाड़ुनी मेडिसिन कफ सिरप जेते खाइले भी कमुनी समस्ते छुट्टी मागिबारु सार भी विरक्त किंतु सार बा करिबे कौन छुट्टी देबाकू तो बाध्य कारण यह एबे एते असह्य होई पड़ुछि जे ऑफिस रे बसी काम करिबा मुश्किल होई पड़ुछि समस्ते विरक्त भी होई पड़ुछंती तेबे काहेकि एही रोग एबे साधारण होई गलानी काहेकि दीर्घ दिन धरी लागी रहुछि ए सबु विषय रे आलोचना करिबा आम शो आरोग्यम द वे टू हेल्थ एंड वेलनेस रे। देखो वर्तमान एनवायरमेंटल चेंजेस सहित आमर जो जीवन शैली परिवर्तन होची तार मुख्य कारण एनवायरमेंटल चेंजेस ये कहली कारण बहुत टेम्परेचर वेरिएशन आछि मझे मझे वर्षा होची एवं खरा होची तेणु जो आम जलवायु परिवर्तन सहित भूताणु गुड़िकर माने प्रजनन बेसी हवा द्वारा बहुत बेसी वायरल इन्फेक्शन होची तेणु अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन बहुत बेसी तंटी गलार इन्फेक्शन होची लंग्स इन्फेक्शन होची जोटा कि प्रायतः मुख्यतः भूताणु जनित समस्या होची जो लोक मान ज्वर में पीड़ित होती यही इन्फेक्शन हवा द्वारा परवर्ती पर्यायर लंग्स अफेक्ट होची जो बहुत दिन पर्यंत खास रोचे। द्वितीय जिनस होची जो एनवायरमेंटल चेंजेस हवा द्वारा आमर धुआं धूलिकणा बढ़ुची पॉल्यूशन बढ़ुची ता द्वारा आमर एलर्जी बहुत रोचे तेणु ये एलर्जी हवा द्वारा लोक मान थंडा सर्दी खास बहुत दिन पर्यंत रोचे। आपण मैंने जानिथिबे जे एलर्जीर मैनिफेस्टेशन मध्य आजमा अंतर्भुक्त आपण जो नाजल एलर्जी हुए नाकरे एलर्जी हुए नाकरू पानी बाहर छिंक हुए नाक कुंडे हुए नाक लाल पड़ जा भाई समस्या देखा जाए जोटा कि आम एलर्जिक राइनाइटिस बोली कहता भी एनवायरमेंटल चेंजेस कि धुआं धूलिकणा निहाती पक्षे तार कारण होता है मुख्य कारण होता है। मुख्यतः जो मैंने यार सहित संस्पर्श में बेसी आसती जो मैंने भद्र महिला मैंने रोषे करता कि धूली धुआर एक्सपोजर बहुत होता है बेसी देखा जाए कि जो मैंने धूली रे काम करता बहुत बेसी देखा था जो मानकर एलर्जिक कंपोनेंट किसी थाए जहाँ तो आगु एलर्जी था बेसी हबार संभावना से सतर्क रहा दरकार अच्छे। द्वितीय कारण हूँ इन्फेक्शन जमी मुझे आगु कही परिवर्तित जलवायु सहित भूताणु जनित समस्या हुए इन्फ्लुएंजा कहतु राइनो भाइरस कहतु एवं अन्यान्य भूताणु जनित समस्या आम आगुरी भी जाचे कोविड समय भी बहुत दिन धरी लोक मैंने खास कफ ज्वर गुड़िक रोते तेणु एमती प्रकार जेहेतु भूताणुर समस्या दिन को दिन बढ़ुची तेणु या सहित भी थंडा सर्दी रोचे तेणु मुख्य कथा आपड़ जदि कहे जो आम जीवन आम जो जलवायुर परिवर्तन सहित जो एलर्जी कि जो आम पॉल्यूशन यह हूँ थंडा सर्दी खास रहिबार मुख्य कारण एवं ता सहित जदि ज्वर है ताले आपण आशा करें जे कौन इन्फेक्शन होता है। मुख्य कारण जदि इन्फेक्शन देखिए भूताणु जनित समस्या जोटा कि बारंबार हुए। तृतीय जिनस आमर जेहेतु इम्यूनिटी टी कम रोचे आप जानी कोविड रे प्राय समस्ते अफेक्टेड होती तेणु पोस्ट कोविड स्टाटस रे प्राय समस्त इम्यूनिटी लेवल टी कम रोचे आम देखा जहाँ तथ्य कौच प्राय सब लोक विटामिन डी लेवल कम रोचे जहाँ द्वारा आमको बहुत बेसी इन्फेक्शन हो। तृतीय जिनस हूँ जिते गुड़े मेटाबॉलिक डिजीज आप जानी डायबिटीज बर्तमान हूँ विश्व में आम द्वितीय नंबर रे अच्छु तेणु प्राय प्रति 6-7 लोक कि 10 लोक जन को डायबिटीज अच्छी कि प्री डायबिटीज अच्छी से जेहेतु इम्यूनिटी कम रोचे इन्फेक्शन हमार बहुत बेसी संभावना अच्छी। आप यहाँ भी जानी आम वयोज्येष्ठ लोक मानकर परिसंख्यान धीरे धीरे बढ़ुची जो मानकर टिके इम्यूनिटी कम थाए तेणु बहुत गुड़े कारण अच्छी। मुख्य कारण आप देखा गले एनवायरमेंटल चेंजेस ता सहित आमर इम्यूनिटी कम एवं इन्फेक्शन एगुड़िक कारण हेतु आमर बर्तमान थंडा सर्दी खास और ता सहित ज्वर बहुत परिमाण देखा जाउछि। बहुत समय आम थंडा सर्दी खास हेल्ले लोक मैंने ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक खाते मुझे आगु भी कही थंडा सर्दी खासर मुख्य कारण हूँ एनवायरमेंटल चेंजेस जोटा कि आम एलर्जी हो पारे किंबा आमर भूताणु जनित समस्या होते जो एंटीबायोटिक कौन रोल ना मेडिसिन लोक मैंने ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक खाऊँ जहाँद्वारा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होची भूताणु जनित समस्या एंटीबायोटिक्स कौन यथार्थता ना
आंटी एलर्जिक से दि जाए। खास बहुत दिन धरी जदि रहे तार अन्य एक कारण हूँ स्मॉल एयरवे डिजीज जमीक मुझे आगुरी कही आजमा रोटे भेराइटी अच्छी कफ भेराइटी ऑफ आजमा जोटा कि आपको बहुत दिन धरी जब आप एलर्जी रहे कि इन्फेक्शन रहे ताले आप ब्रोंकोस्पाजम हुए स्मॉल एयरवे गुड़ाक ब्रोंकोस्पाजम हुए जहाँद्वारा खास हुए स्पेशली राति रे खास हुए से क्षेत्र में आम ओराल ब्रोंकोडायलेटर कहतु कि इनहेलर देवाक पड़े ताहले जाकि एगुड़िक यही समस्या गुड़िक उपशम हुए। तेणु जदि आपंकर बहुत दिन धरी खास रोचे जदि आपंकर किसी दिन ज्वर है खास परसिस्टेंटली सप्ताह 2 सप्ताह पर्यंत रोचे आप ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक बहुत बेसी खातु ना डाक्तर परामर्श नौ तदनुजाई आपको टेस्ट करवा दरकार अच्छी बेले बेले 2 सप्ताह अधिका जदि खास रोचे सेटाक टीबीर लक्षण हो पारे से क्षेत्र में आम तदनुजाई चिकित्सा पद्धति पूर्वर आम आनुषंगिक टेस्ट करूँ ताकू जदि दरकार पड़े ताकू अन्य चिकित्सा दरकार पड़े। तेणु खास जदि परसिस्टेंट रोचे अणदेखा करंतु नहीं परीक्षा मूलक आप चिकित्सा करने को अनुरोध। साधारणतः आमको ज्वर थंडा कि काश हेले आमे तुरंत मेडिसिन स्टोर को जाई मेडिसिन किणी आणु ता पुणी डाक्तर बिना प्रेस्क्रिप्शन रे डाक्तर बिना परामर्श रे मेडिसिन खाइबा ठीक कि आउ घरोई चिकित्सा कौन करबा दरकार शुणंतु कौन कहउछंती डाक्तर। प्राय थंडा सर्दी खास मुख्यतः 2/3 हूँ भूताणुजनित समस्या जो आंटीबायोटिक कौन रोल ना एंटी एलर्जिक जोटा कि जेहेतु थंडा गोटे एलर्जीर समस्या तेणु एंटी एलर्जिक दरकार पड़े एवं सिम्टोमेटिक ट्रिटमेंट जमीक कि खासपाई चिकित्सा कहतु कि श्वासपाई चिकित्सा दि जाए किंतु से ओवर दी काउंटर आप एंटीबायोटिक कौन यथार्थता ना बहुत दिन धरिक युड़िक खाइबा द्वारा आपको रेजिस्टेंस हबार संभावना थाए एवं अन्यान्य कारण निरूपण करने दरकार अच्छी जो क्षेत्र में आम अन्य प्रकार चिकित्सा देवा पड़े स्पेशली मुझे जमी कही जदि आपको खास परसिस्टेंट रोचे स्मॉल एयरवे डिजीज रोचे कि आजमाटिक टेंडेंसी रोचे ताले से क्षेत्र में आपको इनहेलर देवाक दरकार पड़ पारे ब्रोंकोडायलेटर देवाक पड़े ताहले जाके एगुड़िक उपशम हम। तेणु जदि बहुत दिन धरी खास रोचे आप दुकान रू पचारिकी बहुत दिन धरी खातु नहीं औषध कि एंटीबायोटिक खातु नहीं परामर्श नहीं चिकित्सा मूलक ताकू परीक्षा करंतु एवं तदनुजाई औषध रहा अनुरोध। जेहेतु थंडा सर्दी खास गोटे एलर्जीर मैनिफेस्टेशन आपको जदि कौन एलर्जी अच्छी ताठू दूरे रुहतु स्पेशली धुआं धूली कणा हूँ सबुठू कॉमन एलर्जी। तेणु आम लोक मानू आशा करूँ मास्क पिंधतु बाहर को गहली जगह को गले मास्क पिंधतु जदि धुआं धूली कणा जो बेसी एक्सपोजर होची सेटे मास्क पिंधा अनुरोध। N95 मास्क सबुठू अधिका प्रोटेक्शन देवे जो मैंने घरे महिला माने रोषे कर बेसी थंडा रोचे ताले से भी पतला मास्क पिंधिले रोषे कला बेले कि झाड़ू कला बेले से गुड़िक जमी नाक को नजीव थंडा न हो एलर्जी न हो तापर आप ध्यान दिंतु। केते जन को किसी खाद्यर एलर्जी थाए क्या माछ क्या अंडा क्या चिंगुड़ी सेगुड़िक ध्यान दिंतु। जो मान को थंडा बहुत दिन धरी रोचे घरोई एनवायरनमेंट आप देखु कौपाई आपंकर थंडा रोचे जमीक जदि घरे कॉकरोच बेसी थे कि घरे कौन पोषा जंतु अच्छी जहाँ को आप जहाँ एलर्जी होची ताठू दूर रुहतु। जो मानकर एलर्जी आजमा रोचे से माने निजर वस्त्र को भी चेक करूँ तापाई एलर्जी होची कि नहीं जो घोड़े होती प्रति 2 दिन सफा करवा दरकार घर सफा रखा दरकार अच्छी घर पारिपार्श्विक भी सफा करवा दरकार अच्छी। जदि कौन एलर्जी आप बहुत दिन धर रोचे थंडा रोचे ताले डाक्तर को परामर्श नियंतु। अन्यान्य रोग जमीक थाइरॉइड कथा कहतु कि इन्फेक्शन कथा कहतु ताकू टेस्ट करने द्वारा आप निर्णय करें तार चिकित्सा करें। घरोई चिकित्सा कहले जदि तंटी दर्द होची थंडा होची आप घरे सुषम खाद्य खातु उषुम पानी रे लुण पानी कुली करंतु थंडा जातीय खाद्यटारू दूरे रुहतु जमीक आइसक्रीम कोल्ड ड्रिंक जोड़िक तंटी उपर प्रभाव पड़े कि बेसी थंडा हुए सेगुड़िक ठारू दूरे रुहतु। निजर घरोई व्यवस्था जो एनवायरनमेंट आपको जदि सूट करनी कौ जिनस आपको एलर्जी होची ता ध्यान दिंतु। तेणु घरोई चिकित्सा माध्यम ताठू आम उपशम पाई पाइबा। निजर इम्यूनिटी बढ़ाई सुषम खाद्य खातु एक्सरसाइज करंतु एवं आमर जो पारंपरिक पद्धति भितर जो महू अच्छी लेंबू अच्छी विटामिन सी युक्त जिते खाद्य अच्छी सेगुड़िक खाଇବା द्वारा आमर निजर इम्यूनिटी बढ़ी पारे। मु आशा करुछि डाक्तरकर एही टिप्स आपनक काम रे लागिबो निश्चय किंतु एथिपाई खाली सुनिले तो हबनी डाक्तरक कथा मानी काम करिबाकू पड़िबो।
ताहेले मास मास धरी भुगुथुबा एही समस्यारू पाइपारिबे मुक्ति आ सुस्थ रहिबे कारण उत्तम स्वास्थ्य ही संपद। मु संगीता एठी रहुची पुणी देखा हेबो नुआ टॉपिक सह नेक्स्ट एपिसोड रे।